हेलो गाइस, आज हम बनाने वाले हैं तुरई की सब्जी। उसके लिए तुरई को लेके अच्छे से कट करेंगे और पानी से धोकर रखेंगे। थोड़े से चना दाल लेंगे, उसको अच्छे से धोकर 10 मिनट तक भीगने के लिए रखेंगे। अब 2 बड़े प्याज कट करेंगे और 2 टमाटर। अब कुकर में डालेंगे प्याज और तेल। अब उनको अच्छे से फ्राई करके लेना है। अब लेंगे धनिया पाउडर, लाल मसाला, गरम मसाला, नमक, हल्दी और अदरक लहसुन की पेस्ट। प्याज ब्राउन होते ही हम उसमें डालेंगे टमाटर और अब हमारे मसाले। अब वो सारे इंग्रेडिएंट्स को हम 5 मिनट तक फ्राई होने के लिए रखेंगे। अच्छे से फ्राई होने के बाद हम डालेंगे चना दाल, तुरई, सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। इसके लिए हमने कुकर यूज़ किया क्योंकि इसमें सब्जी जल्दी से बनती है और जल्दी से गलती भी है। कुकर की 3 सीटी लेते ही सब्जी खाने के लिए रेडी है। और अब हम ऊपर से डालेंगे थोड़ी सी धनिया। आपको ये सब्जी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करें।